नमस्कार दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल लीगल आयुर्वेद पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं मैक्सट्रा सिरप के बारे में। तो दोस्तों, आप बने रहे वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, मैक्सट्रा सिरप का उपयोग शरीर में हिस्टामाइन के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है और इस प्रकार खांसी, बहती नाक, छींकने, गले में खराश, राइनाइटिस, श्वसन पथ के रोगों और भीड़ के उपचार में मदद करता है। मैक्सट्रा सिरप बलगम की परत को पतला करने में सहायक है और इस प्रकार यह जकड़न और छींक में राहत प्रदान करता है। दोस्तों, यह सिरप आमतौर पर सामान्य और हे फीवर और इससे जुड़ी एलर्जी को रोकने में ठीक करने में मदद करता है। दोस्तों, मैक्सट्रा सिरप का उपयोग भोजन से पहले और बाद में किया जा सकता है। दोस्तों, इस सिरप का सेवन आप चिकित्सक की सलाह के अनुसार किया जाना चाहिए। दोस्तों, इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे मतली, उल्टी, थकान, सूजन, पेट खराब, सिर दर्द, कब्ज। इस प्रकार के परेशानी आपको इस सिरप को लेने के बाद आती है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। दोस्तों, आपको इस सिरप से भरपूर आराम मिलेगा। आप इस सिरप का उपयोग करें। और दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।